हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा हिंदी टाइपिंग की तस्वीर है। ठीक है, तो हम यहाँ पे इसको कट कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे बहुत सारा आपको प्रैक्टिस सेट दिया हुआ है। अगर आपने जीविका का फॉर्म अप्लाई किया है ब्लॉक आईटी एग्जीक्यूटिव का, तो आपके लिए टाइपिंग ज़रूरी है। तो आप ऑनलाइन टाइपिंग प्रैक्टिस क्रोम पे जाकर सर्च कर सकते हैं और आसानी से यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। सबसे पहले आपको प्रैक्टिस करना होगा। अगर किसी को अभी तक से हिंदी का टाइपिंग नहीं आता है तो आप पे सबसे पहले प्रैक्टिस कीजिए। उसके बाद आपको ऐसे एक लेसन मिलेगा आपको प्रैक्टिस करने के लिए। ठीक है, देख सकते हैं आप, यहाँ पे आपका काउंट होगा और यहाँ पे एक्यूरेसी शो होगा और यहाँ पे देखिए नेक्स्ट स्पीड। ठीक है, और यहाँ पे आपका डब्लू पर मिनट यहाँ पे शो होगा और यहाँ पे देखिए टाइम यहाँ पे आपका काउंट हो रहा है। देन यहाँ पे रीसेट का ऑप्शन है, आपको यहाँ से रीसेट कीजिएगा तो देखिए सारा चीज़ जो है शुरू से हो गया। ठीक है, स्टार्टिंग से यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपने जीविका का फॉर्म अप्लाई कर दिया है तो देर मत कीजिए, जल्दी से जितना हो सके तो आप भी टाइपिंग में लग जाइए। हिंदी में आपका 30 मांगा है उसमें, और इंग्लिश में 35 या समथिंग 40 का है। ठीक है, तो आप लोग प्लीज़ बिना देर के हुए जल्दी से फटाफट जाइए और लग जाइए। और जो भी आपका इशू होगा कमेंट में ज़रूर अपना राय रखिएगा। तब तक के लिए इतना ही, आगे मिलते हैं अगली वीडियो में।